अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मुजीबुल हसन और आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ अपनी इस यूट्यूब के चैनल पर। आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे गला दर्द, खांसी और बुखार, इन 3 कंडीशंस के हवाले से। अब ये तीनों जिस तरह से मैंने कैटेगराइज आपकी की हैं, ये तमाम तर प्रॉब्लम्स पेशेंट के अंदर अभी काफ़ी ज़्यादा रीसेंट टाइम के अंदर पाई जा रही हैं। अब जैसे ये 3 पॉइंट मैंने शेयर किए हैं कि पहले गला दर्द होता है, उसके बाद पेशेंट को खांसी स्टार्ट होगी और उसी खांसी की बदौलत साथ पेशेंट में बुखार आहिस्ता-आहिस्ता स्टार्ट होने लग पड़ेगा। अब ये जो तीनों कंडीशंस मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, ये किन पेशेंट्स के अंदर पाई जा सकती हैं या किस एज वाले पेशेंट इससे ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं, और सबसे इम्पोर्टेंट कि कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है जिनको इस्तेमाल करने से इस कंडीशन से जल्द आप ठीक हो सकते हैं। ये तमाम तर पॉइंट्स हम इस वीडियो के अंदर डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ बेल आइकन की घंटी को लाजमी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस होम्योपैथिक मेडिसिन के रिलेटेड आपको इस चैनल पर देखने में मिलती रहें। सर्दियों के मौसम में खांसी, नज़ला ज़ुकाम, ये दोनों चीज़ें तो सदियों से ही चली आ रही हैं, लेकिन रीसेंट टाइम के अंदर क्योंकि पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, स्मोक काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, जिस वजह से बीमारी भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा शिद्दत के साथ हमला करती है, और हर दफ़ा बीमारी का जो पैटर्न होता है वो काफ़ी ज़्यादा हमें चेंज सा देखने में रहा होता है। अब कुछ दिन कबल मैंने लाइव सेशन के अंदर भी ये ज़िक्र किया था कि कुछ टाइम से मैंने पेशेंट्स के अंदर ये चीज़ नोट करना स्टार्ट की है कि इन सर्दियों में जब किसी पेशेंट को खांसी स्टार्ट होती है, तो खांसी स्टार्ट होने से 2 से 3 दिन पहले उसे अपने गले में हल्का-हल्का दर्द फ़ील हो रहा होता है, और उसके अलावा उससे बोला नहीं जा रहा होता। उससे अगले दिन वो शेयर करता है कि उसके जो गले का जायका है वो काफ़ी ज़्यादा कड़वा हो चुका है, और हल्का-सा जो बलगम है वो ख़ारिज हुआ है। अब वो जो बलगम ख़ारिज हुआ था, उसके साथ हल्का-सा ब्लड भी पाया गया था। अब इस दूसरे दिन के बाद तीसरे दिन से पेशेंट को हल्की-हल्की खाँसी स्टार्ट हो जाती है, और इसी के साथ ही पेशेंट का 99 के ऊपर टेम्परेचर स्टार्ट होने लग पड़ता है। एक दिन ये टेम्परेचर 99 पे रहता है और अगले दिन यही टेम्परेचर 100 क्रॉस कर जाता है, कभी-कभार 101 पे भी चला जाता है, और ऐसे में पेशेंट को साथ फिर जिस्म के अंदर दर्द, शदीद ठंड लगने लग पड़ना, या इसके अलावा कपकपाहट वगैरह, ये तमाम तर इलामात फिर उसे स्टार्ट होने लग पड़ती है। अब ऐसी कंडीशन के अंदर ज़्यादातर हम ब्लड सीपी का टेस्ट कराते हैं ताकि आइडिया हो कि कुछ इन्फ्लेमेशन वगैरह या इन्फेक्शन वगैरह तो नहीं पाई जा रही। बट ये चीज़ इस दफ़ा मैंने देखी है कि मोस्टली पेशेंट्स के अंदर, मतलब अगर एक रेशो काउंट की जाए, 100% में से जस्ट 5 टू 10% पेशेंट की रिपोर्ट्स के अंदर इशू आया है। बाकी तमाम तर पेशेंट्स की रिपोर्ट कंप्लीट सीपी की नॉर्मल आई थी, लेकिन उनके अंदर सिम्टम्स तमाम तर वैसे ही पाई जा रही थी। अब ये चीज़ मैंने पेशेंट्स के अंदर देखी है, और अक्सर जब होम्यो मेडिसिन लोग इस्तेमाल करते हैं तो वो ऑलरेडी पहले इंग्लिश मेडिसिन को यूज़ कर चुके होते हैं, मतलब एलोपैथिक मेडिसिन को इस्तेमाल कर चुके होते हैं। जब उनसे उन्हें फ़र्क नहीं पड़ रहा होता तो तब ही वो ज़्यादातर होम्यो की तरफ आ रहे होते हैं। तो ऐसे में ये चीज़ देखने मिली है कि इंग्लिश मेडिसिन से बुखार पेशेंट का उतर ही नहीं रहा था, बल्कि बाकी जो कंडीशंस थी वो भी नहीं ठीक हो पा रही थी। इस प्रॉब्लम का जो एक नॉर्मल ड्यूरेशन मैंने पेशेंट्स में देखा है वो तकरीबन लगभग 5 से 7 दिन का देखने में रहा है, मतलब कि बुखार एटलीस्ट 3 से 4 दिन तक रेगुलर पेशेंट को रह रहा है। मेडिसिन से ये है कि बुखार उतर जाता है, लेकिन दोबारा कुछ टाइम के बाद उन्हें बुखार स्टार्ट हो जाता है। लेकिन होम्यो मेडिसिन से पेशेंट की जो कंडीशन होती है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी के साथ स्टेबल हो रही है, जैसे कि उनकी खांसी के अंदर काफ़ी ज़्यादा बेहतरी आ जाती है। इसके अलावा जो अगर बलगम का अखराज पाया जा रहा होता है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी के साथ बेहतर हो रहा होता है। तीसरे पे जो पेशेंट की एनर्जी लेवल काफ़ी ज़्यादा लो हुआ हुआ होता है, वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी के साथ क्योर हो रहा होता है। कुछ मेडिसिन्स के नेम मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ जो कि आप इन कंडीशंस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, बप्टेशिया होम्योपैथिक मेडिसिन मदर टिंचर फार्म के अंदर यूज़ करनी होगी। इसके अलावा चाइना होम्योपैथिक मेडिसिन, फेरमफास होम्योपैथिक मेडिसिन, यूपिटोरियम होम्योपैथिक मेडिसिन, ये तीनों 200 पोटेंसी के अंदर आपने इस्तेमाल करनी होगी। इनको इस्तेमाल करने का तरीक़ाकार ऐसे होगा कि 1 कप पानी में आपने बप्टेशिया मदर टिंचर के 15 ड्रॉप्स, और बाकी जो 200 पोटेंसी में तीनों मेडिसिन होंगी उनकी 5 ड्रॉप 1 कप पानी में डालकर पेशेंट को देनी होगी। मेडिसिन 3 टाइम पे पेशेंट को देनी होगी, और साथ उसका टेम्परेचर लाजमन चेक करना होगा। इन 4 रेमेडीज़ के साथ पाल ब्रुक्स कंपनी का सिरप आता है ब्रूटेक्स के नेम से,
या दूसरी डिफरेंट और कंपनीज भी हैं, जैसे कि मसूद वालों का भी कफ सिरप आता है, मैक्टम का भी आता है, या कमाल का कफजिट सिरप भी आता है। इन चारों कंपनियों में से जिसका कफ सिरप इजीली आपको मिल जाता है, उसकी 2-2 चम्मच 3 टाइम साथ आपने पेशेंट को देनी होगी। अब ये प्रॉब्लम अगर बच्चों में पाई जा रही होगी, तो फिर बच्चों में इन मेडिसिन की हाफ डोजेज इस्तेमाल कराई जाएगी। ये जो डोजेज मैंने आपके साथ शेयर की है, ये 15 साल से बड़ी उम्र के अफराद में ही इस्तेमाल कराई जा सकती है। वैसे मेरा मशवरा होगा आपको कि आप इन होम्योपैथिक मेडिसिन को भी यूज़ करने से पहले आपके अपने एरिया के जो अच्छे फेमस होम्योपैथिक डॉक्टर हों, उनको लाजमन चेक कराएं, और वो जो मेडिसिन आपको प्रिस्क्राइब करें वो इस्तेमाल करें, तो वो ज़्यादा आपके लिए बेहतर रहेगा। मज़ीद अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है इन होम्योपैथिक मेडिसिन के रिलेटेड, तो आप कमेंट्स के अंदर पूछ सकते हैं। ये इसके अलावा अगर आप अपने ट्रीटमेंट के हवाले से मेरे साथ रब्ता करना चाहें, तो कुछ फ़ीस पे करने के बाद आप व्हाट्सएप के ऊपर इस दिए गए नंबर पर मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।